नमस्कार न्यूज लोकतंत्र एटीन मध्ये आपलं सर्वांचं स्वागत आहे आज आपण आहोत एवढे शहरातील प्रभाग क्रमांक चार मध्ये आणि राष्ट्रवादी काँग्रेसच्या अधिकृत उमेदवार रईसा बानो मुश्ताक शेख अपनशी बातचीत करना आहोत या या सोबत है तो मुश्ताक भाई शेख जे स्वत नगर नगरपालिकेवरती नगरसेवकदेखिल होते तेंचे मोठे बंधु यठिका चार वेस नगरसेवक मनु नगरपालिकेमेंवड़ गले तो प्रकारे प्रकार जे पुतने हैं अमजद शेख हेसुदा मजी नगरसेवक होते आणि विद्यमान आता या ठिकाणी ते राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार देखील आहेत आणि रईसा बानो शेख या देखील नगरपालिकेवरती त्यांना नगरसेविका म्हणून काम करण्याचा अनुभव आहे त्यांच्याशी आपण बातचीत करणार आहोत आणि वार्डामध्ये त्यांनी काय कामं केलेली आहेत किंवा त्यांचा संकल्प काय आहे हे आपण प्रत्यक्ष त्यांच्याशी बातचीत करून जाणून घेणार आहोत मुश्ताक भाई वार्ड में इससे पहले जो है क्या क्या काम किए हैं मैंने इससे पहले जब मैं पहली मरतबा चुन के आया था तो काफ़ी मैंने गटरों के काम रास्तों के काम और जो भी मेरे सामने छोटे बड़े काम आते थे मैंने उसको बराबर अंजाम दिया उसके बाद मैंने फिर बहुत से काम मैंने रास्ते के मंजूर भी कराया और करके भी लिया काम तो इसके बाद अभी जो भी काम आएगा तो वो भी करते रहेंगे अपन यानी है तना है कि मी या प्रभागा मधे की काम आती गटर की काम आती पाइपलाइन की काम हे काम मी पार पड़ी हैं परंतु या काम इसके अलावा भी तुम्हारे और कुछ काम हो गए जिसको अपन सामाजिक काम है आ, काम कहते हैं या तुमने जो है शिक्षण क्षेत्र में भी तुम्हारा बड़ा योगदान है इससे पहले भी तुमने उमराव भी सगी रायमत चैरिटेबल ट्रस्ट के जरिए तुमने बहुत सारे काम किए हैं तो तुमने जो है और सामाजिक काम कौन कौन से किए हैं मैंने सामाजिक काम के अंदर सबसे ज़्यादा जो काम है तो राशन कार्ड है लोगों का जो गरीब काम जिनसे काम नहीं होता है अनाज नहीं मिलता टाइम पे अनाज जा अनाज का उनका काम नहीं होता है वो तो अनाज का उनको करके देना राशन कार्ड अगर फट गया तो उसको बना के देना राशन कार्ड नहीं है तो उसको नया बना के देना बताओ अभी तक तुमने ऐसे कितने लगभग राशन कार्ड बनाए मैंने सैकड़ों राशन कार्ड बनाया और कोई इसका यानी पैसा नहीं लेता मैं जो पैसा लगता है वो खुद मेरी जेब से लगा के मैं बना के गरीबों को देता हूँ अच्छा हाँ आगे भी जो भी काम रहेंगे तो मैं वो हिसाब से करता ही रहूंगा अभी गवर्नमेंट के जरिए बहुत सारी स्कीम्स सा आती है गरीबों के लिए महिलाओं के लिए तो उसमें भी तुम्हारा कुछ पार्टिसिपेशन है क्या है ना क्या मैंने अभी देखो घर कुल योजना में 21 लोगों को घर कुल योजना के फार्म भर के उनको घर के घर दिया हूँ मैंने मेरी कोशिश से जितना भी काम हुआ कोशिश करके मैंने उनको घर दिला के दिया उसके बाद लाड़की बहन जो पंद्रह सौ रुपये महीना जो हर औरतों को मिलता है उसमें हमने सत्रह सौ फार्म मेरे मेरी जो टीम है मेरी टीम के अंदर ग्यारह लोग हैं वो ग्यारह लोगों ने रात पैठ करके के पंद्रह सौ से लेके कर सत्रह सौ फार्म भरे हैं और अभी सब के चालू है वो मैंने सुना है कि आपने ये लाड़की बहन योजना के तहत तो यौला शहर में एक कंपिनियन चलाया अभियान चलाया और उसके लिए शिविर भी लगाया था शायद हाँ मैंने शिविर भी लगाया था और शिविर के अंदर बहुत से लोगों का जो जिनको नहीं मालूम था उनको भी हमने बुला बुला के काम उनका किए किसी के बाद आधार कार्ड नहीं थे उनके आधार कार्ड को सही करके और वो जो लड़की बहन को लगते थे वो हिसाब से हमने काम किए और आज भी लोगों के पैसा चालू है उसमें काफ़ी लोगों का अच्छा इसके अलावा शिक्षण क्षेत्रामध्ये सुद्धा त्यांचं भरीवासं योगदान आहे उमराव बी चॅरिटेबल ट्रस्टच्या माध्यमातून त्यांनी जे आहे जे विद्यार्थी प्रथम क्रमांकाने उत्तीर्ण होतात अशा तालुक्यातील संपूर्ण विद्यार्थ्यांसाठी त्यांनी ट्रॉफी आहे प्रमाणपत्र आहे त्या ठिकाणी वाटप करून त्यांना प्रोत्साहन त्यांचं वाढवलेलं आहे तेसुद्धा काम त्यांचं महत्त्वाचं आहे येवले शहरामध्ये सुरू असलेली येवला उर्दू गर्ल्स हायस्कूलचे ते संचालक आहे स्वतः सेक्रेटरी आहेत मुझे ये बताओ शिक्षण फील्ड में और क्या काम है तुम्हारे मैंने शिक्षण फील्ड में उमराव भी शग़ी अहमद एजुकेशन सोसाइटी के माध्यम से मैं हर साल बच्चों को इनाम के इनाम देता हूँ पूरे पूरे यौला शहर के जितने भी स्कूल है और तालुका के अंदर जितने स्कूल है सबको जो एक नंबर दो नंबर तीन नंबर आते हैं मैं सबको पहला इनाम देता हर साल का मेरा काम है सात आठ साल से मैंने किया है अभी नंबर कुछ बदलने से वो काम मैंने अभी बंद किया लेकिन आइंदा मैं वो काम करने को करना चाहता हूँ अच्छा आ, मुझे ये बताओ सामाजिक काम के अलावा तुमने तुम्हारी जो भी चैरिटेबल ट्रस्ट है उसके ज़रिए शायद लोगों के लिए एक एम्बुलेंस भी दी थी है हाँ, मैंने पानी का टैंकर दिया है लोगों के लिए जहाँ भी शादी होती है वहाँ फ्री में पानी जाता है मेरे उससे उसके बाद मैंने हमारी भी एजुकेशन सोसायटी में एक एम्बुलेंस है वो सिर्फ पेट्रोल के ऊपर जो पेट्रोल लगता है उतना ही पैसा लेते हैं और पेशेंट को ला के जहाँ भी जाना होता है वहाँ उनको छोड़ के वहाँ से लेके भी आने की जिम्मेदारी हम पूरी पूरी करते हैं जे है प्रथम क्रमांका उतीर ने उतीर्ण यहाँ विद्यार्थी जे है पुरस्कार वितरण सोहा यठिका पार पड़ला जो तीज जी एम्बुलेंस है तो ठिकाणी ना नफा ना तोटा याचा या तत्वावरती थी गाड़ी जहाँ है रुगणा न दिली जाती थी, थी एक प्रकार मोफत सेवा है इसके अलावा जो गवर्नमेंट की जो स्कीम्स आती हैं उस स्कीम्स को चलाने के लिए लोगों में और क्या क्या तुमने लोगों की मदद की मैंने संजय गांधी निराधार जो एक स्कीम है हाँ जो बेवा लोगों की स्कीम होती है उसके अंदर काफ़ी मेहनत होती है तो वो मेहनत करके अपना उसको स्कूम को वो जहाँ तक के अपनी कोशिश है कि हर यानी जो आ, वो है उनको मिलना चाहिए उसकी कोशिश करते हैं और उसको पूरा पूरा साथ देते हैं हाँ उसके लिए प्रस्ताव बनाना हाँ, कागजात जमा करना डॉक्यूमेंट्स तैयार करना इसके लिए तुम उनकी मदद करते हैं पूरा पूरा मदद करके स्कीम को चालू करते हैं अच्छा मुझे ये बताओ कि आज तक जैसे तुमने जैसे राजीव गांधी योजना है संजय गांधी निराधार योजना है इसके तहत कितने लोगों का अभी तक लाभ मिला है फायदा उठा लिया है उन्होंने ऐसी कुछ उसकी एक आपके पास फिगर है क्या मेरे पास फिगर तो ज़्यादा नहीं है लेकिन दो से ढाई सौ लोग ऐसे होंगे जो गरीब महिला है जिनके लिए मैंने काम किया है उनका आज भी पगार चालू है उसके अलावा जो अपंग लोग है अपंग लोगों के लिए साइकिल दिए हमारे अम, एजुकेशन सोसाइटी के तरफ से तीन चार की साइकिल है उसके बाद इलेक्ट्रिक जो हमारे भुजबल साहब की तरफ से मिली थी हमको उसमें तेरा सायकल हमने इलेक्ट्रॉनिक दिए जो आज चालू आहे म्हणजे त्यांनी आपल्या संस्थेच्या माध्यमातून अपंगांना तीन चाकी सायकलीसुद्धा दिलेल्या आहेत आणि भुजबळ साहेबांच्या माध्यमातून शासकीय योजनेअंतर्गत त्यांनी इलेक्ट्रिक बॅटरीवर चालणाऱ्या ज्या सायकली आहेत त्या आपल्या प्रभागामध्ये आणि आपल्या आसपास असणाऱ्या लोकांसाठी त्या दिलेल्या आहेत तो आप कौन सा ॲसा बडा संकल्प आहे की के लिए करणार चाहते इन मैं अगर निबड़ के आऊँगा तो लोगों के लिए और अच्छे से अच्छा काम करूँगा मेरे दिमाग में और मेरे दिल में एक बात है कि आ, अपने समाज के अंदर मुस्लिम समाज में आ, कोई ऐसा हॉस्पिटल नहीं है डिलीवरी का जो लोगों को यहाँ से जाने में बहुत दिक्कत होती है तो हमने एक जगह पास की है जो नानगा रोड पे है चौदह घंटे मैंने साहब को वो भुजबल साहब को उसके पेपर भी दिया हूँ क्या आने के बाद मेरे लिए एक डिलिव्हरी का एक छोटा गॅरा खाट का हॉस्पिटल बना के दीजिए हमारे दिली हमारे शहर केली आहे अच्छा म्हणजेच अतिशय त्यांनी चांगला संकल्प केलेला आहे तर सामाजिक जीवनामध्ये वावरत असताना या ठिकाणी माणसाचं आरोग्यही तितकंच महत्त्वाचं आहे आणि म्हणून त्यांनी या भागातील मुस्लिम समाजाला एक चांगल्या प्रकारचं गा गा अकरा खाटचं औ त्या ठिकाणी डिलिव्हरी हॉस्पिटल उभारण्यासाठी जागासुद्धा सुचवलेली आहे आणि त्या अनुषंगाने ते भुजबा साहबान संगित संगित पन है भविष्या कदाचित ये लवकरच अपने क्या से हज़र हो रहा है मुझे ये बताओ हमारे चैनल के माध्यम से आप क्या अपील करना चाहेंगे मैं आपके चैनल के माध्यम से ये अपील करना चाहता हूँ जो भी मेरे प्रभाग के लोग हैं उन्होंने मुझे पूरा पूरा साथ देना मैं अगर निवड़ के आऊँगा तो मैं पूरा पूरा उनके लिए पूरा काम करता रहूँगा मतदार अपील सुधा के लिए न्यूज लोकतंत्र एटीन साठी हुसैन शेख सह हुसैन शाह य